हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल के काल लालसर में एक बार फिर से। देखो दोस्तों, मैं इसकी आवाज़ सुनाना भूल गया क्योंकि भाई ने खोल दिया है क्रोन। तो इसकी आवाज़ है ना इतनी भयंकर थी गाड़ी में, बहुत भयंकर। देखो मैं दिखाता हूँ, देखो खुला हुआ लेदर खत्म, लेदर भी नहीं डाल दियो। देखो ये रहा क्रोन है ना। अब देखो इसको, देखो मैं आपको दिखाऊँ। देखो ये जैसे अपन घुमा रहे हैं, देखो कितना अटक अटक के घूम रहा है ये, है ना। ये अटक अटक के घूम रहा है। अब एक भाई है जिसने तो यूँ बता दिया भाई सबको कि क्रोन दूसरा डालना पड़ेगा, है ना। एक भाई ने बता दिया करीबन 5,500 से 6,000 का खर्चा। जब क्रोन की आवाज़, मतलब ये गाड़ी इतनी भयंकर घूम घूम बहुत तेज़ कर रही है, हल्की सी स्पीड में ही। एक ने बता दिया 5,500 से 6,000 का खर्चा। अब ये देखिए, मैं इसकी सेटिंग भी करूँगा एक नंबर, यानी इसकी सेटिंग भी दिखाऊँगा इसमें, और आपको पूरा दिखाऊँगा कि क्रोन में सबसे मेन क्या चीज़ आवाज़ करती है जिससे क्रोन में नॉइज़ पैदा होती है। अब ये देखिए, जैसे आप कहीं जाएंगे मिस्त्री के, देखो ये गिरा रही है ना, देखो इसमें देखो हल्की हल्की सी पिले है ऊपर नीचे की, है ना। तो आपको क्या करेगा, ये भी ख़त्म बता देगा वो। मुझे बोला भैया इसकी स्टार चौकड़ी भी ख़त्म है, ये भी डलेंगी। जबकि ये देखिए इनमें हल्की सी पिला है ना। देखो ये वाली जो बड़ी गिरारी आती है, देखो छोटी में तो बिल्कुल ही पिले नहीं है। इसका मतलब ये परफेक्ट है। बड़ी में हल्की सी पिले आती है हमेशा, ये याद रखना आप। हल्की सी पिले बड़ी वाली में आएगी, क्योंकि इनमें एक साल आके फंसते हैं। तो चलो इसे खोलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। देखो क्या क्या डालने से आवाज़ बिल्कुल साइलेंट हो जाएगी, बिल्कुल नए की तरह हो जाएगा क्रोन, जैसे नई गाड़ी का था ना वैसा। तो चलो पहले बिखरवा लेते हैं इसे, फिर दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए, ये सारे बेरिंग रिप्लेस किए जा रहे हैं। ये देखो ये, और जो मेन जो बेरिंग होते हैं ना, वो ये दोनों होते हैं, ये भी निकाले जा रहे हैं। ये देखो इसकी कोण अंदर ठोक दी गई है। और बेरिंग ये देख लीजिए, ये लग रहे हैं इनमें MGP के। ये बेरिंग डाल रहे हैं सारे, ये देखिए। सिर्फ बेरिंग और कुछ नहीं, सिर्फ बेरिंग चेंज कर रहे हैं। तो रुको हो जान दो, फिर दिखाता हूँ फिट करने का। ये देखिए, सबसे पहले करना क्या होता है, ये कपलिंग है ना, इसको लगानी। देखो दोनों बेरिंग नहीं डाल दी, ये भी इस बेरिंग डाल दी। अब इसको करना क्या है, मतलब यूँ लगा कर यूँ फ्री देखना है, मतलब यानी यूँ घुमा कर। ये देखो एकदम पानी की तरह घूमनी चाहिए। और देखो घूमती टाइम कोई आवाज़, कुछ वाइब्रेट नहीं आना चाहिए इसके अंदर। ये देखो यानी पूरा नट टाइट कर दिया, चकनट, और बिल्कुल फिरा कर देखनी, पानी की तरह घूमनी चाहिए बिल्कुल ये फ्री। ये देखो, और कोई आवाज़ नहीं आनी चाहिए घुमाते टाइम, गुरु गुरु कुछ भी। ये देखो ये तो है, इसको सेट करना है बहुत ईजी है। मतलब बेरिंग लगाओ, ठोको और इसे कस दो, बस दोनों बेरिंग लगाओ और इसे कस दो। अब इसे चेक कर लिए घुमाकर। अब इसके वो बाकी का बेरिंग डालते हैं, इसको फिट करते हैं, फिर उसकी सेटिंग दिखाता हूँ आपको कितनी इसमें प्ले रखनी है। तो ये दोनों बेरिंग निकाले जा रहे हैं। ये दोनों बेरिंग निकाल के ये यहाँ पर नए ठोक देंगे। और ये देखिए MGP के बेरिंग है पूरे ओरिजिनल, सब बेरिंग MGP से लाए ओरिजिनल। ये दोनों बेरिंग ठुकेंगे, फिर उसके बाद में सेटिंग दिखा देता हूँ आपको मेन काम, ताकि आप लोग भी खुद कर सकें अपनी गाड़ी का। तो ये ठोक लेते हैं, फिर इसके बाद दिखाता हूँ। ये देखिए बेरिंग लगाए जा रहे हैं, दोनों बेरिंग डाल दिए भाई ने। और ये सब होने के बाद में फिर बाद में होएगी सेटिंग, बस हल्की सी, जो मैं अभी दिखा दूँगा आपको। रुको अभी कर देता हूँ मैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये दोनों इसकी चक्रियाँ लगाई जा रही हैं, बिल्कुल यूज है। ये देखिए आपको दिखा दूँ मैं, ये दोनों बिल्कुल यूज रखनी है, हल्की हल्की अड़ानी बस। ये दो इधर की भी लगा दी भाई ने। मतलब मुझे वीडियो बनी है तो मैंने नुका करा कपड़ा दो फुल भाई है ना। तो दोस्तों ये देखो, ये लगाने के बाद में इतनी चाल है इसमें आना, ये बहुत ज़्यादा चाल है। तो पहले तो ये दोनों को बराबर मिला लेना है। मतलब ये देखो इधर की भी ज़्यादा बाहर आ रही है, तो इन दोनों को पहले तो यूँ टाइट कर लेना है ना। अब ये देखना है, देखो इसमें चाल ज़्यादा है, तो ये बेरिंग है ना, ये वाला बेरिंग अभी इस तरफ जाना है, मतलब इसको कसना है और इसको हल्का सा लूज लेना है। तो इसको कसते ही धीरे धीरे चाल ख़त्म होती जा रही है। मुझे नोक ला ली है। अभी रुको, देखो मैं दिखा देता हूँ आपको किस तरीके से इनकी यानी चाल ख़त्म करनी है। ये देखो ये चाल है ना, इतनी ज़्यादा ये नहीं रखनी है, बहुत कम चाल रहेगी इसमें, और काफ़ी इजी सेटिंग है, कोई हार्ड नहीं है। देखो
कसती, ये चाल और कम हो गई। इसको जितनी ढीली है ना उतनी पहले दोनों तरफ की टाइट करनी रहती है। ये दोनों अड़ गई, ये भी अड़ गई, ये भी अड़ गई। अब इसको हल्की सी लूज करनी है और इसको हल्की सी कसनी है। अब देखो अब ये देखो इसमें बिल्कुल चाल खत्म होगी। तो अब इधर वाली ना इसको भी कसनी है फुल पहले तो। ये कस ली, अब चाल चेक करनी है। अभी भी बिल्कुल मामूली सी यूँ बोल रही है। तो एक बार यूँ पूरा राउंड दे देना है। ये देखो अब हल्की सी चाल रखनी है इसमें ज़रूर, मामूली सी। ये आ गई भाई, ये देख लो। यानी सिर्फ हाथ पे महसूस होनी चाहिए चाल, इतनी सी चाल रहेगी दोस्तों इसमें। जो वो चाल भी आयल आएगा तो आयल से कम हो जाएगी। तो देखो ये मामूली सी चाल रखी और इसको यूँ फिरा कर देखो, बिल्कुल फ्री घूमना चाहिए। ये देखो पानी की तरह। ये देखो अब फिर चाल चेक करनी, बिल्कुल मामूली सी चाल है, बिल्कुल सही है। अब इसको हल्का सा टाइट किया और इस वाले को भी हल्का सा टाइट किया। दोनों को जितना हो सके उतना टाइट कर दो। ये देखो अच्छा यूँ फिराओ और चाल देखो, बिल्कुल मामूली सी चाल है। यानी बिल्कुल मामूली सी होनी चाहिए। जो क्या है आयल आएगा ना दांतों के बीच में तो वो भी ख़त्म हो जाएगी, ताकि आयल घूमने के लिए। अब ये देखो बिल्कुल जक है, तो ये सेटिंग बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसके बाद में इनको टाइट कर दो बस फुल इसी जगह पर। ये देखो अब इसमें भी चाल होनी चाहिए। देखो ये हल्की सी और इसमें भी हल्की सी होनी चाहिए। अब देखो पानी की तरह इस तरीके से सेट करने से आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आएगी क्रोन। और आप खुद घर पर भी कर सकते हैं आराम से। सिर्फ ये चारों बेरिंग डालना है और ये प्ले रखनी है बस। तो चलो अभी फिट कर देते हैं, फिर गाड़ी चला के दिखाते हैं। तो ये देखिए पूरा क्रोन कस दिया है आराम से, बढ़िया। अब इस गाड़ी की टेस्ट ड्राइव लेके दिखाते हैं देखो आपको वॉइस और कस्टमर के साथ। तो ये देखिए दोस्तों गाड़ी इतनी प्यारी चल रही है जैसे नई गाड़ी की तरह। और ये भाई की गाड़ी है, हमारे फूल भाई नाम है इनका, इनकी गाड़ी है। मतलब फूल भाई कैसी आवाज़ आ रही है? बहुत अच्छा मज़ा आ रहा है गाड़ी का, है ना। पहले यानी दोस्तों पहले इतनी भयंकर आवाज़ थी गाड़ी में कि जरा सी भी गाड़ी को गुड़काए और जैसे कलर दाबते थे ना, भयंकर घूंघाट मचा रही थी, बहुत खतरनाक। और अब देखिए तो ये तरीका है दोस्तों आराम से काम करने का। यानी कि अगर आप खुद भी है ना घर पर अगर खोलते हैं ना क्रोन को, तो आराम से आप लोग घर पे खोलें। और जो मैंने सेटिंग बताया, जो मैंने तरीका बताया ना वो बेरिंग डालने का, सिर्फ आपको बेरिंग डालने हैं और गाड़ी का क्रोन ऐसा हो जाएगा बिल्कुल जैसे नई कंपनी से गाड़ी आती ना उसका जो वॉइस रहता है ना वही आपकी गाड़ी का वॉइस बनेगा। तो इस तरीके से आप भी अपनी गाड़ी का काम कर सकते हैं अच्छे से, कोई मैकेनिक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो दोस्तों इस गाड़ी के क्रोन के काम में यानी इसके पूरे काम में मतलब चारों तो इसके बेरिंग चेंज कर दिए और गेयर ऑयल भी चेंज हो गया। मतलब यानी क्रोन को ऑयल जो गेयर ऑयल वही रहता है तो वो भी चेंज हो गया दोस्तों। उसके बावजूद भी इस गाड़ी में सिर्फ और सिर्फ 2000 से 2200 का खर्चा आया। मतलब 2000 से लेके 2200 का आसपास में, इससे ज़्यादा नहीं आया। जो तो ओरिजिनल MGP से बेरिंग मंगवा के डाले हैं। तो ये देख लें, सिर्फ ये चारों बेरिंग इतने इंपॉर्टेंट होते हैं दोस्तों कि ये चारों ही आवाज़ करते हैं। इनमें से कोई सा भी आवाज़ करता है। अगर आप एक साथ चारों रिप्लेस करोगे ना तो इतनी प्यारी आवाज़ बनेगी, बहुत प्यारी। और जो ऐसी कोई आवाज़ है ना गड़गड़ या खटखट खटखट तो ही स्टार चौकड़ी से आती है। अगर घूं घूं की आवाज़ आ रही है तो सिर्फ बेरिंग से। आपकी गाड़ी अगर आवाज़ करी, आपकी अगर इको है, वैन है या कोई सी भी गाड़ी है ना जो यानी डिफरेंशियल वाली उनमें ज़्यादातर बेरिंग ही आवाज़ करते हैं। अगर आपकी गाड़ी में आ रही तो आप भी यही मेथड अपनाएं और बेरिंग चेंज करवा दें, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप खुद भी घर पर कर सकते हैं। मान लीजिए इतना ईजी है कि आप घर पर भी कर सकते हैं, कोई हार्ड नहीं है। आप एक बार करें और फिर आपके क्रोन की आवाज़ देखें, इतनी प्यारी आवाज़ आएगी। और सिर्फ इतने से खर्चे में मैकेनिक तो आपको कुछ भी बता दे, भैया नया डलेगा 10,000 का नया आएगा, 10-11 हज़ार का आता है नया, वो नया डलेगा। या सेकेंड हैंड डालने की बोल देगा, बोलेगा 5-6 हज़ार में डाल दूंगा। लेकिन मैं क्या बोल रहा हूँ, आप अगर खुद भी करोगे ना घर पर तो काफ़ी ईजी है, कोई हार्ड नहीं है, आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो
थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में जो बेहतरीन होगी और कोई ना कोई मैकेनिकल नॉलेज होगी जो पब्लिक प्रॉफिट की होगी। तो सब्सक्राइब जरूर कर ले दोस्तों, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो।